हे फूडीज, कैसे हैं आप सब। आई होप कि सब ठीक होंगे। तो चलिए शुरू करें आज की रेसिपी। आज मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ वो है दम आलू की रेसिपी, जो अक्सर हम लोग शादी पार्टी में खाना पसंद करते हैं। तो क्यों ना हम शादी पार्टी के फूड्स का मजाक घर पर भी लें। तो ये दम आलू बिल्कुल आपको वैसा ही स्वाद देंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। तो दम आलू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम उबले हुए छोटे वाले आलू लिए हैं, बेबी पोटैटोज, और इनको मैं फोक की सहायता से इनमें छोटे छोटे छेद करूंगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारे आलू में फोक की सहायता से छेद कर लिया है। आप चाहो तो टूथपिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए सारे आलू में छेद हो चुके हैं और अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूंगी हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, और उसके बाद मैं ऐड करूंगी हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, और उसके बाद मैं ऐड करूंगी इसमें करीबन हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, और लास्ट में ऐड करूंगी हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। ये भुना हुआ जीरा पाउडर है। और इन सब मसालों को मैं अच्छे से आलू में कर लूंगी मिक्स, इस तरीके से टॉस करके। अभी मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया है, नमक मैं बाद में ऐड करूंगी। तो देखिए इस तरीके से टॉस करने के बाद मैं आलू को 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख दूंगी। तो देखिए हम करीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसको ढककर हम रख देते हैं और हम आगे का प्रोसेस फिर शुरू करेंगे। तो करीबन 15 मिनट के बाद अब हम आलू में ऐड करेंगे नमक। तो देखिए 15 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं हाफ टी स्पून। तो मैंने पहले नमक इसलिए ऐड नहीं किया था क्योंकि जब मैं ढक देती 15 मिनट के लिए तो हो सकता है ये आलू पानी छोड़ने लग सकते थे, तो हमारे आलू गीले भी हो सकते थे, इसलिए मैं अब इसमें ऐड करूंगी नमक। तो ये मैंने नमक ऐड कर दिया है। कढ़ाई ले लिया और उसमें मैंने डाल दिया है तेल, करीबन 4 टेबल स्पून, और तेल को मैंने बहुत तेज आंच पर अच्छे से गर्म कर लिया था। उसके बाद मैंने आलू ऐड किया है। तो देखिए आलू मैंने ऐड कर दिया है इसमें और हम करेंगे इसको फ्राई। आलू डालने के बाद मैंने यहाँ पर आंच मीडियम कर दी है और अब मैं मीडियम आंच पर आलू को गोल्डन होने तक फ्राई करूंगी। 5 से 6 मिनट के बाद जब हमारे आलू गोल्डन हो जाएंगे तो हम इसको निकाल लेंगे प्लेट पर। देखिए ये आलू गोल्डन हो चुके हैं, तो मैं निकाल लेती हूँ। मैं उसी कढ़ाई में डाल दूंगी सरसों का तेल, करीबन 1 टीस्पून, और इसको होने दूंगी गरम। तो आप चाहो तो इसमें कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं, जो भी आप यूज करते हैं। तो ऑयल को गरम होने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी लहसुन अदरक कटे हुए। तो ये मैंने लहसुन 5-7 लहसुन के टुकड़े ले लिए थे और 1 इंच अदरक लंबे लंबे कटे हुए हैं। तो ये लहसुन और अदरक को थोड़ा सा भून लूंगी, ज्यादा नहीं, हल्का सा चलाना है बस। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी अब 2 हरी मिर्च कटी हुई। तो ये 2 हरी मिर्च कटी हुई डालने के बाद मैं इसको अच्छे से थोड़ा सा चला लूंगी, ज़्यादा हमें नहीं फ्राई करना है। यहाँ पे मैंने हीट को मीडियम रखा है, मीडियम लो। यहाँ पे मैंने 4 प्याज ले लिए हैं। 4 प्याज को मैंने लंबा लंबा रफली काट लिया था। ये मीडियम साइज के प्याज थे। तो यहाँ मैंने प्याज डाल दिया और इसको हल्का सा, बस हल्का चलाऊंगी जब ये हल्के से ट्रांसपेरेंट हो जाएं हमारे प्याज। यहाँ पर देखिए प्याज भी हमारे पक चुके हैं। तो हमें प्याज को सिर्फ सॉफ्ट होने तक ही चलाना था, हमें भूनना नहीं था। तो अब देखिए मैं यहाँ पर ऐड करूंगी टमाटर। ये 3 टमाटर मैंने ले लिए हैं मीडियम साइज के,
रफली काट लिए थे मैं डाल देती हूँ इसमें। और उसके बाद मैं डालूंगी यहाँ पर पीनट, ये मूंगफली के दाने हैं भुने हुए, 1 मुट्ठी है करीबन, ये मैं डाल देती हूँ। आप चाहो तो इसमें काजू भी डाल सकते हो 6-7, लेकिन मैं यहाँ काजू इसलिए ऐड नहीं कर रही हूँ कि कई बार हमारे यहाँ काजू खत्म हो जाते हैं या हमें काजू का टेस्ट पसंद नहीं होता, कई बार कुछ लोगों को नहीं पसंद होता या काजू खत्म हो जाते हैं घर में, तो उसकी जगह पे हम मूंगफली के दानों का यूज कर सकते हैं और बिल्कुल आपको सेम स्वाद आता है उससे भी। तो ट्रस्ट में आप इसको ट्राई करना, आपको बिल्कुल आपको वैसा ही स्वाद मिलेगा। मूंगफली के दाने को ऐड करने के बाद और हल्का सा चलाने के बाद यहाँ पर मैं डाल दूंगी आधा गिलास पानी। तो ये आधा गिलास पानी डाल देंगे हम और इसको हल्का सा उबलने देंगे। जब इसमें उबाल आ जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसको करीबन 1 मिनट के लिए इसको पकने देंगे ताकि जो टमाटर और हमारे प्याज हैं वो गल जाएं, थोड़े से गलने लग जाएं। 1 मिनट तक हम इसको उबाल लेते हैं। तो करीबन 1 मिनट के बाद अब हम एक बार चेक कर लेते हैं कि टमाटर और प्याज उबल गए हैं कि नहीं, यानी हमें ज़्यादा नहीं पकाना था, हमें हल्का ही पकाना था। तो ये देखिए लग रहे हैं कि टमाटर प्याज गलने लग गए हैं। तो इस स्टेज पर अब मैं यहाँ पे गैस बंद कर देती हूँ। तो ये देखिए जितने हमें उबले चाहिए थे उतने ही उबले हैं, ज़्यादा हमें गलाने नहीं थे। ये देखिए, तो गैस बंद करने के बाद अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, इसको कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने दूंगी क्योंकि इसको ठंडा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मिक्सचर बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, उसके बाद मैं मिक्सचर जार में उसको कर दूंगी ट्रांसफ़र और उसका बनाएंगे हम पेस्ट। बिल्कुल हमें उसको फाइन पेस्ट करके ही पीसना है, बिल्कुल बारीक। यहाँ पे मैंने पीस लिया है हमारा मिक्सचर, ये देखिए बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार हुआ है। ऐसा ही हमें करना है बिल्कुल। मैंने उसी कढ़ाई में जिसमें मैंने मिक्सचर तैयार किया था उसी में मैं डाल दूंगी 1 टेबल स्पून सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल और उसको होने दूंगी गरम। और गरम होने के बाद मैं यहाँ पर कुछ साबुत मसाले डालूंगी, जैसे ये 2 हरी इलायची है, थोड़ी सी मैंने खोल ली थी इसको, और ये 3-4 लौंग है और 1 टीस्पून जीरा है। तो इनको मैं अच्छे से डाल के थोड़ा सा तड़कने तक पकाएंगे। और जब ये तड़क जाएंगे उसके बाद मैं इसमें डालूंगी करीबन ½ टीस्पून हींग। और हींग डालने के बाद यहाँ पे मैं ऐड करूंगी हल्दी करीबन 1 टीस्पून। और उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूंगी कश्मीरी लाल मिर्च, ये करीबन 1 टीस्पून है। ये तीखी नहीं होती ज़्यादा, इसीलिए मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। 1 टीस्पून हल्का चला लूंगी। और यहाँ पे मैंने बिल्कुल लो हीट रखी है ताकि मसाले जले ना। और उसके बाद मैं ऐड करूंगी यहाँ पे साबुत धनिया और साबुत सौंफ को मैंने भून लिया था और उसको थोड़ा सा कूट लिया था दरदरा, तो ये मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। और इसको हल्का चला लेती हूँ। ध्यान रखिए हीट बिल्कुल लो नहीं चाहिए, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। तो इन सबको थोड़ा सा पकाने के बाद मैं इसमें ऐड करूंगी हमारा जो हमने पेस्ट तैयार किया था, वो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। अच्छे से ऐड कर लेंगे और इसको मिक्स कर देंगे इस मसाले में अच्छे से। तो यहाँ पर करीबन आधा मिनट चलाने के बाद यहाँ पर मैं थोड़े से मसाले और ऐड करूंगी, जैसे कि मैं यहाँ पर ½ टीस्पून मिलाऊंगी धनिया पाउडर। और उसके बाद मैं यहाँ पर मिलाऊंगी करीबन ½ टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर। और इसको चला लूंगी। बस इसको मिक्स होने तक ही चलाना है।
तो यहाँ पर मैंने कर दिया है हीट को बिल्कुल लो और अब मैं मिलाऊंगी यहाँ पर दही। तो ये करीबन 1 कप दही है जो बिल्कुल फ्रेश है और इसको मैंने अच्छी तरीके से फेंट लिया था और अब मैं इसको लगातार चलाती रहूंगी। आप ध्यान रखें कि जब दही ऐड करें तो लगातार मिक्सचर को चलाते रहें जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। और एक बात का ध्यान और रखें कि दही जो है वो खट्टी ना हो। तो अब हम यहाँ पर मिक्स करेंगे नमक। ये मैंने ½ टीस्पून नमक लिया है, आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। तो ½ टीस्पून नमक डालने के बाद यहाँ मैं डालूंगी करीबन 1 टीस्पून गरम मसाला और इन दोनों को अच्छे से मिक्सचर में मिक्स कर दूंगी। तो करीबन आधा मिनट चलाने के बाद अब मैं यहाँ पर ऐड करूंगी हमारे आलू जो मैंने तल लिए थे। तो यहाँ पे आलू मैं मिक्स कर देती हूँ। तो ये देखिए आलू डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे मिक्सचर में। तो देखिए मिक्स करने के बाद तो यहाँ पर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा थिक लग रहा हो तो मैं तो यहाँ पे पानी हल्का सा ऐड करूंगी करीबन आधा ग्लास। तो आप अपने हिसाब से आप ग्रेवी सेट कर सकते हैं, जितनी ग्रेवी आप खाना पसंद करते हैं। आप गाढ़ा पसंद करते हैं तो आप कम पानी डालें, अगर आप पतला पसंद मतलब ज़्यादा पतला मत करिएगा नहीं तो स्वाद इसका खराब हो जाएगा। जितना आप ग्रेवी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से पानी ऐड करें। अब मैं यहाँ पर दम आलू को ढक दूंगी करीबन 4 से 5 मिनट के लिए लो मीडियम हीट पर। देखिए यहाँ पर करीबन 4 से 5 मिनट हो चुके हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ढक्कन नहीं खोल रही हूँ क्योंकि मैं इसको थोड़ा दम देना चाहती हूँ 5 मिनट के लिए गैस ऑफ करके। तो यहाँ पर हम गैस ऑफ कर देंगे और 5 मिनट के लिए इसको ढका रहने देंगे। तो देखिए 5 मिनट हो चुके हैं, तो अब मैं दम आलू चेक कर लेती हूँ। तो दम आलू हमारे बिल्कुल रेडी हैं वैसे तो, लेकिन हम इसमें फ्लेवर के लिए 1-2 चीजें और ऐड करेंगे। जैसे कि यह कसूरी मेथी, ये रोस्ट कर ली थी मैंने तवे पर। तो इसको मैंने रोस्ट करने के बाद इसको हथेली से रगड़ कर इसमें मिला देती हूँ। कसूरी मेथी से बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है दम आलू में, तो इसको जरूर डालें अगर आपके पास अवेलेबल हो तो। और उसके बाद मैं डालूंगी यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता। तो ये मैं देखिए इसमें ऐड कर देती हूँ और इनको मैं अच्छे से कर दूंगी इसमें मिक्स अच्छी तरीके से। तो देखिए दम आलू बिल्कुल तैयार है हमारे, सर्व करने के लिए रेडी हैं। तो चलिए इसको अब हम सर्व करते हैं। ये है प्लेट और मैं यहाँ सर्व कर रही हूँ दम आलू। तो ये देखिए कितने स्वादिष्ट लग रहे हैं देखने से ही, एकदम पार्टी स्टाइल, लेकिन खाने में भी बिल्कुल पार्टी स्टाइल ही लगेंगे। चाहे आप इसको पूरी से खाएं या पराठे से या रोटी से या नान से, आपको ये बहुत ही स्वाद लगने वाले हैं, बिल्कुल पार्टी वाला स्वाद देंगे। तो इसको जरूर ट्राई करें घर पे और इसको बनाएं जरूर। आपको सच में बहुत अच्छे लगेंगे और अच्छा लगे तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो मिलती हूँ आपको अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टाटा।